जय हिंद दोस्तों, मेरे चैनल पर आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं घातांक और कॉर्निश से संबंधित सबसे जो है कि बेहतरीन प्रश्न जो परीक्षाओं में अधिकतर बार पूछा जा चुका है, वही क्वेश्चन मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। आप लोग हमारे साथ जो है कि हमारे वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहेंगे, तब इसका प्रॉफिट आप लोगों को बुझाएगा। मैं हमेशा कहता हूं आप लोगों को कि मैं जीरो से जो है कि हाई लेवल तक क्वेश्चन कराने वाला हूं। जिस जिस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है, उन्हीं सारे प्रश्नों को आप लोग मैं बताने का प्रयास करूंगा। उसका सो है कि सबसे आसान तरीका से मैं उसका एक्सप्लेन करने का प्रयास करूंगा। और आप लोग हमारे साथ जुड़े रहिए। हमारे वीडियो को जो है कि आप लोग अपने मित्रों के पास अधिक से अधिक शेयर करिए। और जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि कोई भी जो है कि न्यू जो है कि वीडियो होगी सीधे आप लोग के पास पहुंचेगी। आप लोग का थोड़ा सा जो है कि मनोबल जो है कि हमारे मनोबल को कितना बढ़ा देता है। आप लोग थोड़ा सा मेहनत जो है करके हमारे जो है कि चैनल को जो है कि सब्सक्राइब कर लीजिए। यदि जो है कि आप लोगों के लिए प्रॉफिट है तब, नहीं आप लोग मत करिए। चलिए हम लोग क्वेश्चन देखते हैं कि किस टाइप के क्वेश्चन जो है कि एग्जामों में पूछा जाता है। उन्हीं सारे क्वेश्चनों को मैं आप लोगों को जो है कि कराने वाला हूँ। अभी चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग समझते हैं। 1, यदि रूट में 2n इक्वल टू 64 हो तो n का मान क्या होगा। ये जो है कि रेलवे में भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, और जो है कि बैंक में भी क्वेश्चन आ गया है, और जो है कि क्वेश्चन जो है कि पूछा गया है आपको एसएससी में भी क्वेश्चन पहले पूछा गया था, लेकिन अब पैटर्न थोड़ा उसका चेंज है। न्यू पैटर्न का न्यू क्वेश्चन में लेकर आऊंगा। हो सकता है कभी क्या माथा में घूम जाएगा, कोई ठीक नहीं है। आप लोग जो कि इसलिए जो है कि यहाँ पे सारी चीजों को आप लोग सीखते चलिए। ऐसे यदि आप लोग आ रहा है तो आप लोग सोल्यूशन जल्दी करिए इसका। ये था क्वेश्चन, यार का मान पता करना हम लोग को। हम बताए थे आप लोगों को जब रूट हटाना होगा तो क्या करना होगा, बताइए। इसको 2 की पावर यानी इसको लिख दीजिए, यहाँ पे 1 लिखेंगे, यहाँ पे 2 छिपा है 2 लिख दीजिए। रूट के लिए 1 रखेंगे, रूट के यहाँ पे 2 छिपा है 2 लिख दीजिए। उसके बाद इसको मल्टीप्लाई कीजिए, n बटा में 2 हो जाएगा बराबर। इसको बताइए 2 की पावर क्या लिख सकते हैं। 4 4 8 16 32, 4 8 16 32 64। करंट इसे प्राइम फैक्टर निकालेंगे 2 पावर 6 हो जाएगा। बताइए कि जब बेस से बेस कंपेरिजन करेंगे तो बेस से बेस कट जाएगा। n बटा 2 बराबर 6, n बराबर 12 आंसर हो जाएगा। कितना आसान है क्वेश्चन, जो है कि एकदम जबरदस्त एकदम क्वेश्चन है। इसलिए जो है कि सारी चीज़ों का आप लोग इसका प्राइम फैक्टर निकाले हैं जी। इसलिए जो है कि 2 6 गया है, बेस सेम रहता है तो कट जाता है, और पावर चेंज कंपेरिजन कर देंगे, कंपेरिजन को लिख करके लिख देंगे, या गोल निकालेंगे यहाँ से कटा कर। ठीक, क्वेश्चन नंबर 2 हम लोग समझते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 क्या है, देखिए दिया है कि 2 की पावर x इंटू 8 के पावर 1/5, 2 के पावर 1/5 हो तो x का मान ज्ञात करें। अब बस समझिए, बोला है कि 2 के पावर x से गुणे 8 के पावर 1/5 बराबर 2 के पावर 1/5 है तो x मान ज्ञात करें। तो सिंपल से बात है कि 2 के पावर x और 8 के पावर जो है कि 5 1/5 बराबर 2 के पावर 1/5 है। ठीक, इसको बनाते हैं हम लोग। 2 की पावर 2 लिख सकते हैं, सॉरी 2 की पावर 3 करेंगे तब 8 होगा। 2 के पावर x गुणे, इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए 3/5, देखिए
आप लोग जानते हैं कि जब बेस सेम रहता है मल्टीप्लाई दिया जाता है पावर को जोड़ देते हैं। लिविंग द बेस, बेस बेस कट जाएगा, बेस को कम कर देंगे तो बच जाएगा एक्स प्लस 3/5 बराबर 1/5। ठीक, उस तरह एक्स को छोड़ दीजिए, एक्स वैल्यू पूछा था 1/5, माइनस प्लस हो जाएगा तो माइनस, एलसीएम निकालिए, 5 हो जाएगा, 1 - 3 एक्स इक्वल टू -2/5, ये आपका एक्स वैल्यू होगा। ठीक, बहुत जो है कि सिंपल तरीका से बन जाएगा। आप लोग थोड़ा सा आप लोग को जो है कि ध्यान देने वाली बातें हैं, बस और कुछ नहीं करना है। और क्वेश्चन नंबर तीसरा हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 3, एक्स 3 पावर एक्स गुणे 9 के पावर 5 गुणे 27 के पावर 2 बराबर 3 गुणे 81 के पावर जो है 4 बराबर 243। तो बोल रहा है कि एक्स वैल्यू क्या होगा, एक्स इक्वल टू वाट, एक्स वैल्यू निकलना है। चलिए इसमें समझते हैं हम लोग क्वेश्चन को। 3 की पावर एक्स इंटू, इसको लिख सकते, इसको भी 3 की पावर बना दीजिए, तो 3 की पावर 2 और 5 पहले से था, तो 3 की पावर 3 इंटू 2 कर देते हैं। 3 इसको 3 की पावर कितना आ जाएगा, 3 पावर 4 इंटू 4 इधर, ये हो जाएगा 3 की पावर 5 हो जाएगा। ठीक, अब बात समझना है सारे के बाद। ये हो जाएगा आपको 3 पावर एक्स, ये 3 पावर 10 हो जाएगा, ये 3 पावर हो जाएगा 6 हो जाएगा, ये हो जाएगा 3 इंटू 3 की पावर हो जाएगा 16 हो जाएगा। ये जो है कि यहाँ पे कुछ नहीं तो 1 छिपा है, ये आ जाएगा इसके साथ में, 1 से मल्टीप्लाई करें ऊपर से, ये कहाँ जाएगा 3 की पावर 5 यहाँ पे कुछ नहीं बच जाएगा। ठीक, याद रखिएगा आपको। तो छोड़िए ना अभी उसको, मल्टीप्लाई देखिए जब सब नीचे सेम है मल्टीप्लाई में सबका जुड़ जाएगा। ठीक, एक्स प्लस 10 प्लस 6, तो 3 यहाँ पे एक छिपा है, 1 प्लस 16, तो होगा कितना आ जाएगा, इससे मल्टीप्लाई करिए, 3x, तो 16 लिख सकते हैं डायरेक्ट, इससे मल्टीप्लाई करेंगे कितना है 17, ये हो जाएगा 3x 16 बराबर, सेम है बेस, जुड़ जाएगा 17 5 22 हो जाएगा, बेस बेस कंप्लीट करेंगे तो कट जाएगा, एक्स इक्वल टू एक्स प्लस 16 इक्वल टू बच जाएगा 22, एक्स इक्वल टू 22 माइनस 16, एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा 6, आंसर हो जाएगा राइट आंसर 6। बहुत आसान चीज़ है, आप लोग समझिए, इसको समझने का प्रयास करिए, तो कुछ नहीं करना है। आप लोग पीछे क्लास में आप लोग पढ़ चुके हैं ऐसे क्वेश्चनों को। ठीक, चलिए आप लोग देख लीजिए एक बार, एक और क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर 4 बोला है सरल करें, सरल करें। 5 की पावर 1/4 गुणे 125 के पावर 0.25, ये बोला एक वाट, इसकी वैल्यू क्या होंगे, इसकी वैल्यू क्या होंगे वाट। इसको हम लिख सकते हैं, इसको और कर दीजिए क्या चीज 5 की पावर बना दिए 50, 25, 25, 5, 125, 3 और गुणे 25 बटा नीचे 100 आ जाएगा, ऐसे लिख सकते हैं 25 चौके 100, 5 पावर 1/4 गुणे 5 पावर कितना आ जाएगा 3/4, तो दोनों सेम है, तो जोड़ दीजिए पावर को 1/4 प्लस 3/4, तो क्या हो जाएगा, इसका सोल्यूशन निकाल लीजिए। 5 ऐसे निकालिए 4, 1 प्लस 3 कितना आ जाएगा 5, 4/4 कट जाएगा 1, यानी हो जाएगा कुल मिला के 5 पावर 1 यानी 5 आंसर। ये भी जो है कि जबरदस्त क्वेश्चन है, सारा जो है कि क्वेश्चन कहीं ना कहीं एग्जाम में पूछा जा चुका है। इसीलिए जो है कि यदि जो है कि आप लोगों को मैं हमेशा कहता हूँ कि आप लोग हम कमेंट करके बताइए कि हाँ हमारा वीडियो आप लोगों को कैसा लग रहा है। आप लोग हमारे साथ जुड़े रहिए, मैं ऐसा ही जो है कि जबरदस्त क्वेश्चनों को आप लोगों के साथ लेकर आऊँगा और आप लोगों को जो है कि तैयारी अच्छी ढंगों से हो जाएगी जब आप लोग हमारे साथ जुड़े रहिए। तब घात और घातांक से जितना भी सारे प्रश्न बनेगा, सारे प्रश्नों को मैं आप लोगों के सामने मैं प्रस्तुत करूँगा, लेकर आऊँगा। आप लोग हमारे साथ जुड़े रहिए और हमारे वीडियो को जो है कि अपने मित्रों के पास अधिक से अधिक शेयर करिए, ताकि वे लोग भी जो है कि इसका लाभ उठा सके। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और जो है कि जबरदस्त क्वेश्चन के साथ जो है कि अगले वीडियो में हम मिलेंगे। इतना ही के लिए जय हिंद, जय भारत।